या कभी आपने सोचा है कि बारिश में या बहुत ज्यादा ठंड में कुछ ही लोगों को जुकाम बार बार क्यों होता है? बाकी लोग भी तो बारिश में भीगते हैं। तो लोगों को लगता है तो हो सकता है पोल्यूशन का कारण होगा, या फिर हो सकता है कि कोई वेदर चेंज हो गया है, सर्दी आ गई, अब ऑटम आ गया है, स्प्रिंग आ गया है। वो कहीं ना कोई रीजन देते रहते हैं कि इसीलिए हो रहा है। पर यही लोग आप देखोगे कि काफी फ्रीक्वेंटली कोल्ड और कफ मतलब खांसी और जुकाम से जूझते रहते हैं, बार बार आता रहता है। हम अपनी जिंदगी में जब परेशान होते हैं, ये बुक ये बताती है कि आप अपनी जिंदगी में जो फील कर रहे हो, जो थकावट फील कर रहे हो, या आपकी जिंदगी में जो कुछ भी इश्यूज चल रहे हैं, वो आपकी बॉडी आपको सिग्नल देती है। जो कोल्ड है, कफ है, आप मेडिसिन से ठीक कर सकते हो, आप दर्दें भी पेन किलर्स खा सकते हो, लेकिन वो बार बार आ रहा है तो कहीं ना कहीं जरूरत है आपको समझने की कि कहीं ना कहीं आपकी जिंदगी में कुछ आप ऐसा फील कर रहे हो जिसकी वजह से ये हो रहा है, बार बार खांसी जुकाम आ रहा है। आप ईएनटी के पास जा सकते हो, जब बहुत ज्यादा होते हैं तो आप जाते हो जी। तब डॉक्टर आपको सारे टेस्ट करवाते हैं और फिर आखिरी में कह देते हैं कि अच्छा जी ये तो एलर्जी है जी, एलर्जी है, उसको आप एलर्जिक एक दवा ले लो, उससे ठीक हो जाएगा जी। हो भी जाता है जी, लेकिन फिर कुछ दिन बाद आता है। जरूरत आपकी है टू अंडरस्टैंड कि क्या एलर्जी चल रही है तुम्हारी जिंदगी में, किससे हो रही है ये एलर्जी, किससे हो रही है ये इरिटेशन, कौन है जिसकी बातें खटक रही हैं इतनी। अच्छा, अगर आप किसी ईएनटी के पास जाओगे तो कुछ एएनटीज बोल देते हैं कि एसिड रिफ्लक्स है, एसिड रिफ्लक्स है जो आपके गले में आ रहा है जी। आपको समझना होगा कि क्या एसिडिक चल रहा है आपकी जिंदगी में। आपको आंसर अपने आज में ही दिख जाएगा। कुछ तो चल रहा है आपकी जिंदगी में, कड़वाहट, कहीं तो कुछ एसिडिक है जो गुस्सा आ रहा है, कहीं ना कुछ आपके एनवायरनमेंट में हो रहा है तो जिससे सांस फूल रही है, जिससे जो बर्दाश्त नहीं हो रहा। नोज ब्लॉक होने का भी मतलब यही है कि अब आप सांस नहीं ले पा रहे हो, आपके एनवायरनमेंट में आपको सफोकेशन हो रही है। कुछ है जो आप बोल नहीं पा रहे हो तो आपका गला भी खड़खड़ाना शुरू हो जाएगा। तो कहीं ना कहीं आपकी बॉडी आपको सिग्नल देती है। सो इस बारे में ही मैंने इस बुक में लिखा है। ओके, वाओ, दैट्स वेरी फैसिनेटिंग। अगर आपके कोई भी लाइफ रिलेटेड या हेल्थ रिलेटेड इश्यूज हैं या फिर रिलेशनशिप इश्यूज हैं तो आप व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं 88000927 956 पर। थैंक यू।